एसी खरीदते टाइम और एक इम्पोर्टेंट बात है, कितने स्टार का एसी लेना चाहिए। एसी पर जो 3 स्टार 5 स्टार का रेटिंग होता है वो उसकी एनर्जी एफिशिएंसी शो करती है। जितने ज्यादा स्टार होंगे उतने एसी कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करेगा और आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल भी कम आएगा। अगर आप गर्मियों में कभी कभी एसी यूज करते हैं तो 3 स्टार एसी आपके लिए काफी है। पर अगर आप डेली बेसिस पर 6 से 8 घंटा या उससे भी ज्यादा एसी यूज करते हैं तो डेफिनेटली आप 5 स्टार एसी में इन्वेस्ट करें, क्योंकि लॉन्ग टर्म में यह आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल काफी कम कर देता है। सही एसी चूज करने के लिए आज ही जी एयरकॉन इंजीनियरिंग से कांटेक्ट करें।